गाइस यार इस वाले प्रोजेक्ट के लिए हम इस्तेमाल में लेंगे इस टैंक का। ये देखो ये सही रहेगा। गाइस इस टैंक के अंदर अभी भरी हुई है हाई प्रेशर के अंदर एयर। देखना 1 2 3। गाइस अब इस टैंक से बनाएंगे अपनी एयर कैनन। इससे जो अंडा निकलेगा उसकी स्पीड कितनी होगी? 100 किलोमीटर? नहीं 100 नहीं होगी। 200 किलोमीटर? नहीं 300 किलोमीटर। 300 किलोमीटर की रफ्तार से जाएगा अंडा दूर।